एग्जैक्टली। इंचो तेरी सुई अभी भी अटकी है। ये समझा? क्या? पेपर अपना पेपर सही नहीं है। नोट असली दिखना चाहिए, बराबर है, पर उससे ज्यादा जरूरी है नोट हाथ में असली लगना चाहिए। असली फीलिंग सिर्फ सही पेपर दे सकता है। पेपर गलत तो नोट गलत। 70 to 90 GSM में जितना भी पेपर का सैंपल है वो भेज दीजिए प्लीज। 250 माइक्रोन 60 to 90। अबे लिख के भेजूं क्या? कुछ भी चलेगा 70 to 90 के बीच में। हाँ लेकिन 80 में कितने माइक्रोन का है? नहीं 1000 माइक्रोन का नहीं चाहिए। हे फिरोज, आज करके देख। पतला है वो। अबे टच कर। उसकी माँ का। लेकिन करेंगे कैसे? सबसे पहले पेपर को ब्लीच करेंगे, उसके बाद एक पेपर पे नोट का फ्रंट का साइड और एक पे पीछे का साइड डाल देंगे। ये तो चल सकता है। अरे चलेगा क्या, मस्त चलेगा। आगे वाली शीट में होल करके उसमें सिल्वर स्ट्रिप डाल देंगे और पीछे की शीट को ज्वाइन कर देंगे सैंडविच नोट। सुपर आइडिया यार, सुपर आइडिया। पर अपने नोट में एक और प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम? OVI, ऑप्टिकली वेरिएबल इंक। तो उसका क्या करेंगे अभी? मेटालिक पेंट। अगर रेगुलर इंक में मेटालिक पेंट डाले तो काम करेगा क्या? अरे कम से कम कलर शिफ्टिंग इफेक्ट तो दे सकते हैं ना ऐसा करके। और वो नोट के कड़कपन का क्या करेंगे? लैकर। अगर एक कोट लैकर डालें तो नोट एकदम कड़क हो जाएगा। माइंड ब्लोइंग। और लास्ट में चाय। एग्जैक्टली। मैं क्यों हर बार बलि का बकरा बनूं? तेरा नोट है, तू जा। ठीक है, मर मत। हाथ पकड़ अच्छे से कर। चल हाथ पकड़ना मेरा क्या कर। बहुत भीड़ है, बाद में आते हैं ना। चल रेडी है, पकड़े रख। ये किसने बनाया? ये तेरा है ना? आखिरी बार बोल रहा हूं, ये किसने बनाया? मैंने बनाया। पहले भी बोला मैंने ही बनाया। सप्लायर कौन है तेरा? हम लोग का कोई सप्लायर नहीं है। हम लोग ही सप्लाई करते, हम लोग ही डिस्ट्रीब्यूट करते। इसको उड़ा दे। क्या? मैं क्यों? अरे उसके कुछ किया है? उसको क्यों मारा है तू? फिरोज कितने कुछ किया ना? लगे बैठ जा। फिरोज